अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम आपको दिखाएंगे कि मोटरसाइकिल की जो शाख लीक हो जाते हैं वो हम अफोर्ड नहीं कर पाते, इसलिए हम इन शाख राड को कल्टी करते हैं, यानी एक साइड के जो बुश होते हैं वो दूसरी साइड पर लगा देते हैं, दूसरी साइड लगा देते हैं और बुश और पंप जो है कल्टी कर देते हैं। आज हम आपको दिखाएंगे कि ये किस तरह से शाख मॉडिफाई किए जाते हैं। हमारे उस्ताद उस्मान साहब दिखाएंगे किस तरह से ये मॉडिफाइड किए जाते हैं और किस तरह से इनको हॉल किया जाता है और किस तरह से इनकी अंदर से चूड़ी निकाली जाती है। हमारे चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे आने वाले आगे लेटेस्ट वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सकें।